गुड मॉर्निंग। नींद आ रही है? मुझे भी। एंड मुझे इतनी नींद आ रही, इतनी नींद आ रही, इतनी यॉर्निंग हो रही है ना कि पूछो मत। ओह, 10 different ways of yawning without opening your mouth. कैसे? और बिना खोले हम यॉन कैसे कर सकते हैं? एक तो ये। ओह, क्या बात कर लिया। आपको पता है क्या? What are the 10 different ways of yawning without opening your mouth? Oh, hmm. And yawn पता है बड़ा इन्फेक्शियस होता है। अब आपको भी yawning आएगी, देखना। Tell me, what are the 10 different ways of yawning without opening your mouth?